Two trains are moving in same direction at a speed of 60 km per hour and 70 km per hour. The time taken by faster train to cross a man sitting in the slower train is 2 minutes 42 seconds. What will be the length of the faster train in meters? मान लो ये फास्टर ट्रेन है जिसकी स्पीड आपको गिवन है 70 किलोमीटर पर आवर और ये है स्लोअर ट्रेन जिसकी स्पीड आपको गिवन है 60 किलोमीटर पर आवर। ये क्लियर है? और मान लो कोई एक पर्सन है जो इस स्लोअर ट्रेन में बैठा हुआ है। अगर दोनों ये सेम डायरेक्शन में मूव करेंगे तो टोटल डिस्टेंस ड्यूरिंग द क्रॉसिंग क्या होगा? टोटल डिस्टेंस होगा जो फास्टर ट्रेन की क्या है, लेंथ है। एक ऐसा टाइम आएगा जब ट्रेन का इंजन सबसे पहले इस मैन के पैरेलल होगा, क्लियर है? और साथ में ये भी आगे बढ़ रहा है और सिंस इसकी स्पीड ज़्यादा है तो एक ऐसा टाइम आएगा जब इसका जो एंड पार्ट है वो मैन के पैरेलल ही हो जाएगा, करेक्ट है? तो टोटल डिस्टेंस ड्यूरिंग द क्रॉसिंग क्या होगा? वो होगा फास्टर ट्रेन की लेंथ। और सिंस दोनों सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो इफेक्टिव स्पीड क्या हो जाएगी? इफेक्टिव स्पीड हो जाएगी 70 माइनस 60 और ये आएगा किलोमीटर पर आवर में एंड दैट इम्प्लाई 10 किलोमीटर पर आवर। आपको चाहिए लेंथ ऑफ ट्रेन, तो लेंथ ऑफ ट्रेन कैसे निकालोगे? लेंथ इज इक्वल टू क्या होता है? सिंपली स्पीड इनटू टाइम। स्पीड आपको गिवन है 10, इसको आप मीटर पर सेकंड में चेंज करोगे तो 5/18 से मल्टीप्लाई कर दो और ये आ जाएगा मीटर पर सेकंड में। और आपको टोटल टाइम ऑफ क्रॉसिंग गिवन था, वो गिवन है 2 मिनट 42 सेकंड्स। तो 2 मिनट का वैल्यू किसके इक्वल होगा? 120 सेकंड्स और यहाँ पे 42 सेकंड्स और है तो ये हो जाएगा 162 सेकंड्स। तो यहाँ से आपको 18 से ये 9 सेकंड से सेकंड्स कैंसिल। सो टोटल लेंथ ऑफ ट्रेन क्या आएगा? वो आएगा सिंपली 10 इंटू 5 तो 50 और 50 इंटू 9 450 और ये किस में आएगा? मीटर में। सो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। देखो ये कॉन्सेप्ट को समझने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। सिंस आप सीपीओ की तैयारी कर रहे हो तो मान लो एक पुलिस है, ठीक है, और ये एक थीफ है, ये 60 से भाग रहा है और आप इसको ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हो 70 के स्पीड से। तो एवरी आर क्या होगा? आर का गैप कम होता जाएगा 10 किलोमीटर का। इट मींस ये इफेक्टिव स्पीड बता रहा है, वो 60 भागेगा, आप 70 भाग जाओ, मतलब 10 किलोमीटर आप नजदीक जा रहे हो। तो इफेक्टिवली एवरी आर 10 किलोमीटर पर आवर का गैप क्या हो रहा है? कम हो रहा है। तो इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि इफेक्टिव स्पीड दोनों का डिफरेंस हो जाता है। So thanks for watching the video. If you like the video, do subscribe the channel and share the channel with your friends.